अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब टेक्निकल रहमान ऑनलाइन चैनल में। मैं सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। इस वीडियो में हम आपको एक मिनी फ़ैन बनाकर दिखाने वाले हैं। ये फ़ैन बहुत ही आसानी के साथ आप इसको अपने घर पर तैयार कर सकते हैं, वो भी बच्चा मोटर के साथ। आप इसको लिथियम बैटरी के साथ भी चला सकते हैं, आप इसको मोबाइल चार्जर पर भी चला सकते हैं, आप इसको 12 वोल्ट के अडाप्टर पर भी चला सकते हैं। यह मोटर बहुत आसानी के साथ आपको मिल जाएगी, या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स वाली दुकान से मिल जाएगी, या किसी भी ऑनलाइन मार्केट से आप ले सकते हैं। दोस्तों से गुजारिश है कि दोस्त मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। मेरे चैनल टेक्निकल रहमान ऑनलाइन को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और प्रेस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए हमें ज़रूरत होगी एक मिनी मोटर की और बैटरी की और लिथियम बैटरी की पार वगैरह की। आप देख सकते हैं हमने इसको स्टैंड के ऊपर, कोई स्टैंड बनाने के लिए कोई भी चीज़ हो, प्लास्टिक की हो या पैप वगैरह हो, तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको इसके ऊपर बैटरी के ऊपर अच्छे तरीके के साथ मोटर को स्टैंड के ऊपर एल्फी या सिलिकॉन रॉड की मदद से लगा देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको मुकम्मल अच्छे तरीके से इसके ऊपर लगा दिया है। अब हम इसके पॉजिटिव वायर के ऊपर पॉजिटिव वायर को एक वायर को लगाएंगे, नेगेटिव वायर के ऊपर नेगेटिव वायर को एक वायर को लगा देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसका कनेक्शन अच्छे तरीके से मुकम्मल कर दिए हैं। अब हम इसको बाहर लगाएंगे। ये पारा आपको तकरीबन किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स वाली दुकान से 50 से 100 रुपये में आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे कनेक्शन बिल्कुल अच्छे तरीके से मोटर के कनेक्शन मुकम्मल हो चुके हैं। हमारा फ़ैन बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। अब हम इसको लिथियम बैटरी के साथ इसके कनेक्शन करेंगे। लिथियम बैटरी के पॉजिटिव वायर के ऊपर पॉजिटिव वायर को लगाएंगे और नेगेटिव वायर के ऊपर नेगेटिव वायर को अच्छे तरीके से लगा देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको मुकम्मल अच्छे तरीके से तैयार कर लिया। हमने इसको पॉजिटिव वायर के ऊपर पॉजिटिव वायर को लगा दिया है और नेगेटिव वायर के ऊपर नेगेटिव वायर को लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमने इसको नेगेटिव वायर के ऊपर नेगेटिव वायर को अच्छे तरीके से लगा दिया है और हमारा फ़ैन बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। हमने इसको मुकम्मल अच्छे तरीके के साथ ग्राउंड कर देंगे या किसी भी मजबूत वाली जगह पर इसको रख देंगे ताकि हमारा फ़ैन गिरे ना। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा फ़ैन बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। ये फ़ैन तकरीबन आपको 450 रुपये में 500 रुपये में मुकम्मल तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे फ़ैन के कनेक्शन बिल्कुल मुकम्मल हो चुके हैं और हमारा फ़ैन बिल्कुल अच्छे तरीके के साथ वर्क कर रहा है। आप दोस्तों को दर्शक है, आप दोस्तों मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। मेरे चैनल टेक्निकल रहमान ऑनलाइन को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और प्रेस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।